इस सत्र से फीस बढ़ाने के ऐलान से घबराए अभिभावकों को अब दिल्ली सरकार मनाने की कोशिश कर रही है। सरकार ने कहा है कि ईडब्ल्यूएस कोटे के नाम पर स्कूलों को फीस में किसी भी तरह की बढ़ोतरी नहीं करने दी जाएगी। हालांकि दूसरी तरफ सरकार ये भी कहती है कि हर साल 10% फीस बढ़ाने की इजाजत तो स्कूलों को वैसे भी है। दिल्ली सरकार स्कूलों को साफ लफ्जों में चेतावनी दी है कि 25% गरीब बच्चों की पढ़ाई का बोझ वो किसी भी हालत में बाकी 75% बच्चों पर नहीं डाल सकते हैं। अगर इस बात का हवाला देकर स्कूल नए सत्र से फीस बढ़ाते हैं तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। बिना अकाउंट देखे, बिना परमिशन गवर्नमेंट के लिए हुए अगर कोई स्कूल वाला ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की वजह से अपनी फीस बढ़ाएगा तो निश्चित रूप से उस स्कूल के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। रियायती दरों पर मिली जमीन पर बने स्कूल पहले से ही 15% गरीब बच्चों को दाखिला देने के लिए बाध्य हैं। सरकार का कहना है कि बाकी बचे 10% गरीब बच्चों की पढ़ाई का खर्च सरकार स्कूलों को देगी। अगर बड़े स्कूलों का खर्च इससे ज्यादा है तो वो खर्च स्कूलों को ही उठाना होगा। 2000 भी एक स्कूल वाले की फीस है तो 2000 में ऑलमोस्ट 1100-1200 रुपए तो गवर्नमेंट उसको जो है रिइंबर्स कराएगी, यानी पर बच्चे का खर्चा भी उनके ऊपर आएगा 800 रुपया। दूसरी तरफ निजी स्कूल पहले ही कह चुके हैं कि गरीब बच्चों को पढ़ाने में वे अपनी तरफ से कुछ भी खर्च करने की स्थिति में नहीं है। पहली बार नहीं है, हर साल यही तमाशा होता है और खामियाजा भुगतते हैं बेचारे अभिभावक। देखना यह है कि इस बार दिल्ली सरकार की चेतावनी का स्कूलों पर क्या असर पड़ता है। कैमरामैन सदाशिव के साथ अश्विनी कुमार गुप्ता, जी न्यूज दिल्ली।